नमस्कार साथियों, ये है Realme 6 का मिडिल फ्रेम। और दोस्तों ये सब जितना भी है इसका पार्ट्स है Realme 6 का। देख सकते हैं हमने सबको अलग किया हुआ है। ये है इसका रिंगर बोर्ड और चार्जिंग सब बोर्ड, और ये है इसका चार्जिंग सब बोर्ड फ्लेक्स केबल, और ये है बैटरी, और यहाँ पे है मदरबोर्ड। और दोस्तों फाइनली में आप देख सकते हैं ये है इसका न्यू मिडिल फ्रेम। और दोस्तों ये है Realme 6 का न्यू मिडिल फ्रेम। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों यही आप जानेंगे कि Realme 6 का अगर मिडिल फ्रेम अगर डैमेज हो जाए तो सारा पार्ट्स को आप जानते हैं कि अलग करके तब जा करके इस मिडिल फ्रेम में सेट करके आपको मोबाइल को फिर से सेटअप करना होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में दोस्तों यही आप देखें कि Realme 6 का कैसे हम ऑल टोटल सेटअप कंप्लीट करते हैं।